एक्सरसाइज नंबर 31 पिछले 10 वर्षों में। रेडी स्टार्ट। ये एक्सरसाइज भगाने वाली नहीं, पेशेंस वाली है। बैक स्पेस दो एक बार।
लास्ट 2 मिनट। जीरो। लाइन मिस हो गई इसमें, देख लो। आपकी भी लाइन कैप्स लॉक ऑन हो गई, दिख गया था वो मेरे को। 32.8 92। हाँ प्रिया, लाइन मिस कर दी। 39.9 93.4। 40.7 90.3। 60.3 95% एक्यूरेसी। लाइन छोड़ दी अशोक। छत्तीस 80.8। 37 1 95 4। 45.8 95.9। 44.7 95.7। 36.2 92। 46.7 97.9। 35.8 98.1। 35.4 92.9। हाँ जी आपका लाइन छोड़ गई। 46.4 96.3। 31.8 94.8। 43.8 94.8। 38.2 90.7। 38.9 87.4। लाइन मिस कर दी। इसमें क्या है ऐसा इस पैराग्राफ में? 45.3 96.2। 42.7 97.3। बहुत बढ़िया प्रियंका, लाइन कर दी आपने भी मिस। ऐसा क्या था रे? 57.8 89.9। बहुत बढ़िया। 39.5 97.1। 42.6 99.2। रोहित की रही 42 और 90.9। एक नंबर पे पंकज 46.7 97.9। एक बार पंकज के लिए एक बार सभी जोरदार तालियां बजा दो। 46 किसकी आई फिर? आपकी कितनी है? 46.4। 2 नंबर पे मनीषा। एक बार मनीषा के लिए भी जोरदार तालियां बजा दो। 45 फिर 45। 3 नंबर पे विष्णु। एक बार विष्णु के लिए भी एक बार सभी जोरदार तालियां।